नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा का निकाह। ये वीडियो बहुत खूबसूरत है, प्लीज़ ज़रूर सुन के जाइएगा। जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 दिरहम हक महर अदा किया। निकाह के 3 साल तक आप अपने मैके में रहीं। 3 साल बाद आपकी रुखसती हुई। जब आप हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाईं तो उस वक़्त हमारे नबी के घर में आपकी ज़ियाफ़त के लिए सवाए एक प्याले दूध के और कुछ भी नहीं था, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नोश फरमाया और हज़रत आयशा ने भी पिया। और फिर शादी के बाद आप जिस हुजरे मुबारक में रहीं उसकी कुल कायनात एक चारपाई, एक बिस्तर और एक खजूर की छाल का बरा हुआ तकिया और कुछ मटके थे पानी और खजूर रखने के लिए। और घर की छत इतनी ऊंची थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते तो उसकी छत को टच कर सकते थे, छू सकते थे। सुभान अल्लाह। इस वीडियो को एक दफ़ा सदका जारिया की नियत से ज़रूर शेयर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।